वैद्य ताराचंद शर्मा। आपको एक रोग हिचकी है जिसके लिए लोग बड़े परेशान रहते हैं। उस हिचकी में अक्सर आदमी बोल भी नहीं पाता, तो वो आपके डायफ्राम के इरिटेशन से होती है। अक्सर उसमें किसी चीज़ के खाने से या शौक से या कभी कभी अवसाद से भी हो जाता है। तो इसमें ज़्यादातर लोग नींद आने की दवाई दे देते हैं। जब तक नींद लेता है इसकी नहीं आती, उठते फिर इसकी शुरू हो जाती है। तो इसमें एक ग्रामीण या शास्त्रीय प्रयोग समझो, काली मिर्च, लौंग या फिर पिप्पली, इनको जला कर के इनका जो धुआं होता है उसको एक नाक बंद कर दूसरी नाक से उठते हुए धुएं को सूंघने से दोनों बार कुछ समय में 1-2 दिन में वो हिचकी बंद हो जाती है। तो इसमें इसका प्रयोग, काली मिर्च का प्रयोग, क्योंकि ये थोड़ा कटुतिक्त जितनी भी चीज़ें हैं उससे बड़ा लाभ होता है। वो इरिटेशन होती है डायफ्राम में, वो कम हो जाती है जाते ही। कुछ लोग गाँव में जैसे उसको कुछ शौक देते हैं, कोई ऐसी चीज़ सुनाते हैं जिसको शौक लगे तो उससे भी चला जाता है, लेकिन ये ज़्यादा अच्छा है। काली मिर्च को वैसे जलाते हैं तो ज़्यादा जल जाती है, इसलिए उसको एक सुई या कोई ऐसी चीज़ में टांग करके उसको जलाओ। जब आधी जल जाए तो आप बुझाओ, उसको बुझाने से उसका धुआं निकलेगा, वो धुआं नाक में लेना चाहिए। किसी के पास पिप्पली हो तो पिप्पली का प्रयोग करो। ये सफल प्रयोग है, हमने कम से कम 50 मरीजों को दिया और बड़ा लाभ हुआ। अक्सर इसके साथ एक और भी है, अगर खाने के लिए देना हो तो जहर मोरा पिष्टी, मयूर पिच्छ भस्म, इसका प्रयोग भी किया जा सकता है। ये 2 बार शहद में चटाने से भी हिचकी कम होती है। मयूर पिच्छ का प्रयोग इसमें ज़्यादा, कुछ लोग स्वर्णवाक्षिक में मिला देते हैं, कुछ लोग इसमें अभ्रक भी मिलाते हैं, तो ये अच्छा प्रयोग है।